हेलो गाइस, ये वीडियो है आपकी नॉइज़ के ऊपर, रैटलिंग नॉइज़। इंजन नॉइज़ के ऊपर नहीं है, उसके ऊपर तो ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस हैं यूट्यूब पे। ये रैटलिंग नॉइज़ जब हम गाड़ी चलाते हैं तो जो हमें साउंड फील होती है कैबिन में, एक तो अगर शीशा नीचे है तो अगर आपको साउंड आ रही है तो मोस्ट प्रोबेबली ये जो स्टोन्स देख रहे हैं आप छोटे छोटे, देखो ये कुछ कुछ बड़े बड़े भी फंस जाते हैं इसमें। तो जब अगर आपको विंडो नीचे करके साउंड आ रही है और बंद करके साउंड नहीं आ रही तो मोस्ट प्रोबेबली ये स्टोन्स की नॉइज़ है। तो ये आपको हर वीकली एक टूल लेके निकालने पड़ेंगे। ये आप कोई भी छोटा पेचकस या कुछ लेके आप ये निकाल सकते हैं। 2 मिनट का काम है चारों व्हील्स में से निकालना। जो नेक्स्ट नॉइज़ आती है फ्रेंड्स, डिक्की लॉक है, मेरे को डिक्की खोलनी पड़ेगी। हाँ गाइस, नेक्स्ट नॉइज़ जो आती है वो आती है डिक्की की। ये जो ट्रे है ये जब चलती है गाड़ी तो ऊपर नीचे से टकराती है, यहाँ पे नॉइज़ आती है। फ़िलहाल के लिए मैंने एक फोम लगाया है इधर दोनों साइड पे। अभी मेरे को चेक करना है, नहीं तो मेरे को ये थोड़ा और एंड तक लेके आना पड़ेगा यहाँ तक, क्योंकि क्या है, मुझे किसी फ्रेंड ने बताया कि ये चीज़ जो है इससे फाउल भी कर रही है और बहुतों की ये रबड़ बीडिंग भी कट रही है। तो मेरे को ये पार्ट थोड़ा सा इधर काटना भी पड़े। पर फिलहाल के लिए मैंने ये जो ऊपर से लगा रहता है इसके साथ, इसको हटा दिया है ताकि ये इसकी मूवमेंट कम हो जाए और ये अपनी जगह पे रहेगा तो ये कटेगा नहीं। तो फ़िलहाल के लिए आप ये कर सकते हैं। ये दोनों साइड फोम लगाने जा रहा हूँ मैं, थोड़ी बड़ी वाली। थोड़ा साउंड इससे कम हुई है बट और फ़िलहाल मैं कम करनी है। नेक्स्ट चलते हैं गाड़ी के अंदर। जो थर्ड नॉइज़ आती है फ्रेंड्स, तो जब भी कोई को पैसेंजर में बंदा सीट बेल्ट उतारता है तो ये सीट बेल्ट जो है अपनी जगह पे जाके नहीं बैठती। ये देखो अभी कैसे बैठी है। मैं काफ़ी टाइम से ढूंढ रहा था साउंड कहाँ से आ रही है, फिर मेरी नज़र गई कि कभी सीट बेल्ट ठीक से ना हो तब ये से टकराती रहती है और ये साउंड आता रहता है इसका। तो इसको आप एक बार चेक कर लेना, ये सीधा होना चाहिए ऐसा। तो 2-3 बार मेरे को ऐसा हो गया कि को पैसेंजर निकल के गया तो उसकी सीट बेल्ट यहाँ से टकराती रही। फोर्थ नॉइज़ जो मुझे ऑब्ज़र्व हुई है फ्रेंड्स, वो ये यहाँ पे, ये देखो ये वाला पार्ट तो ठीक है बट ये वाला यहाँ पे साउंड करता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है मेरे को ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि कुछ लुब्रिकेंट्स भी आते हैं बट मेरे को परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए इसका। तो मैं एक छोटा सा फोम ला के यहाँ पे फंसाऊँगा दोनों तरफ, इधर भी और इधर भी, ताकि उससे ये नॉइज़ ख़त्म हो जाए। फ़िलहाल फ्रेंड्स मेरे को 4 नॉइज़ पता हैं जो कैबिन में आ रही हैं, क्योंकि मेरी गाड़ी अभी 3-4 महीने पुरानी है। अगर आपको भी कोई और नॉइज़ हो तो प्लीज़ बताएं, हम उसका मिलके सॉल्यूशन निकालेंगे। थैंक यू गाइस।